अच्छा मनी मेरी बात सुन, हाँ जी। जब आप रील बनाओ ना तो मुंह में मत छीक, क्या कर? सर कैसे छिपकू यार, आप बता दो। बाहर छीकते हैं जैसे, उसको अंदर छीको। पता है कैसे? बाहर कैसे करते हैं? आ छी और अंदर आ। अगर खांसी आए तो? अरे खांसी का मेरी बात सुन ले, खांसी बाहर कैसे करते हैं? और अंदर औ, औ। ये तो बात सही है सर, अगर फाट आए तो जब क्या करें? अच्छा पाद बाहर कैसे करते हैं? पटर अंदर कैसे? समझ गया? हाँ